Friends YouTube channel. I am Rishabh back again with another video. Friends, in this video we will discuss about the enzyme inhibitors. There are mainly two types of inhibitions which you should remember for any high competitive exam, which are the competitive and non-competitive inhibition. Now, firstly, I should tell you the enzymes are the protein structures which are very essential for the day-to-day human activities. In every activity you will see, in the mainly biochemistry, in every enzyme, in every reaction, there is an enzyme which is a catalyzing agent to produce an enhancing effect for this reaction. Okay, so why we need to inhibit the enzyme? There can be many possibilities in which either we want to inhibit or due to some disease the enzyme has been inhibited. Suppose an enzyme is showing in hyperactivity. किसी एंजाइम की ज़्यादा एक्टिविटी हो रही है और हम चाहते हैं कि उसको इनहिबिट करना. सो वी कैन गिव एन अन ड्रग विच वी कैन इनहिबिट द स्ट्रक्चर द फंक्शन ऑफ द एंजाइम एंड दैट द रिएक्शंस विच आर अकरिंग बिकॉज ऑफ द एंजाइम्स कैन बी आइदर स्टिमुलेटेड और कैन बी रिजेक्टेड. ओके, सो लेट्स सी हाउ दिस कॉम्पिटिटिव एंड नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन वर्क्स. बट बिफोर दैट फर्स्ट लेट मी एक्सप्लेन द बेसिक कॉन्सेप्ट. सपोज दिस इज अ सबस्ट्रेट. ओके, एंड टू दिस let's suppose this is an enzyme. Okay, first see the lock and key hypothesis if you remember this. And this is a substrate. This substrate will join to the active site of the enzyme, and when this complex will form like this, the complex will form the enzyme substrate complex and this will work. Okay, now what happens in the inhibition? In the inhibition part, what happens is, see, this is the enzyme, this is the substrate, and this is the inhibitor. See, in this the substrate has to bind the active site of the enzyme, but there is some another substrate also which is being ready, jo taiyar baitha hai enzyme ki active site pe bind hone ke liye, jiska naam hai inhibitor. Lekin wo bind kya ho sakta hai? Bilkul ho sakta hai, because they both have the same structure. The substrate and the inhibitor have the same structure, hence they will have to fight. To ladai kiski hogi? Substrate aur inhibitor ki. There will be a fight against substrate and inhibitor to bind to the active site of enzyme. और जो उसके साथ जुड़ जाएगा वो काम हो जाएगा. अगर substrate enzyme की active site पर जुड़ता है तो it will work. And if inhibitor उसके जुड़ता है तो it will not work. So इन दोनों में अगर competition है तो this is a competitive type of inhibition. लेकिन enzyme के पास एक और special site होती है. See, this is the enzyme, this is the substrate. लेकिन enzyme के पास एक और site है जिसका नाम है allosteric site. Okay. इसका नाम है एलोस्टेरिक साइट. एलोस्टेरिक मतलब अदर साइट. और कोई इनहिबिटर जिसका स्ट्रक्चर मान लीजिए इससे मैच नहीं करता, किससे? एक्टिव साइट से. लेकिन किससे मैच करता है? एलोस्टेरिक साइट से. ओके, सो ये जो इनहिबिटर है ये एलोस्टेरिक साइट पे आएगा. विल दिस कम्पीट विद द सबस्ट्रेट? नो. विल दिस ज्वाइन टू द एक्टिव साइट? नो. तो किस पे ज्वाइन होगा? एलोस्टेरिक साइट पे. क्या कंपटीशन हो रहा है? नहीं. सो दिस इज अ टाइप ऑफ नॉन कॉम्पिटेटिव इनहिबिशन. सो सबसे पहले आपको ये जानना जरूरी है कि व्हाट इज कॉम्पिटेटिव एंड नॉन कॉम्पिटेटिव. नाउ वी विल सी द सम की डिफरेंसेस एंड देन वी विल फर्दर सी द एग्जांपल्स. ओके, सो सी, इन अ कॉम्पिटेटिव इनहिबिशन द स्ट्रक्चर ऑफ इनहिबिटर एंड द सबस्ट्रेट इज सिमिलर. ओके, हेंस दे विल फाइट. बट इन द नॉन कॉम्पिटेटिव द स्ट्रक्चर्स आर totally different. See, in the inhibitors, competitive inhibition, the inhibitors bind to the active site of the enzyme. See, you can see the substrate and inhibitor have the same structure as the active site and they will compete against each other to bind with the active site of the enzyme. Lekin, allosteric site is present in the case of non-competitive inhibition. Allosteric site kahan par hogi? Dono sites, allosteric and active site, kahan par hai? Enzymes pe. Okay, this is the enzyme and substrate and inhibitor will bind. Okay, now, ab suppose kijiye ki एंजाइम पे सबस्ट्रेट को जुड़ना था लेकिन एक कॉम्पिटिटर आ गया है. तो एंजाइम हैज अ चॉइस. नाउ एंजाइम हैज अ चॉइस कि वो किससे जुड़ना चाहता है. एंजाइम या तो एंजाइम जुड़ सकता है सबस्ट्रेट से या फिर इनहिबिटर से. तो देखा जाए पहले एंजाइम का दोस्त कौन था? ओनली सबस्ट्रेट. लेकिन अब उसके पास चॉइस है एंजाइम के पास एक नया दोस्त बनाने की. तो एंजाइम और सबस्ट्रेट की दोस्ती में कहीं ना कहीं दरार आ सकती है. सो उनकी एफिनिटी कम हो जाएगी. सो द एफिनिटी बिटवीन एंजाइम एंड सबस्ट्रेट इज रिड्यूस्ड. ओके, नाउ दूसरे केस में नॉन कॉम्पिटिटिव में कोई दोस्ती में दरार नहीं आई है क्योंकि एंजाइम को पता ही नहीं चला कि पीछे से एक और बंदा आके उस पर जुड़ गया है, उसके घर में आके रहने लगा है. तो एफिनिटी बिटवीन सब्सट्रेट एंड एंजाइम विल बी द सेम. ओके, नाउ अब देखते हैं वी मैक्स और के एम पे क्या फर्क पड़ेगा दोनों केसेस में. सी, जो के एम है वो क्या है? के एम इज यानी माइकलिस कॉन्स्टेंट. माइकलिस कॉन्स्टेंट क्या है? वो वैल्यू ऑफ सब्सट्रेट जहां पर वो एंजाइम एफिनिटी के 50% पहुंचे. अब सपोज कीजिए कि पहले सब्सट्रेट को 10 सपोज करते हैं हम कि सबस्ट्रेट एंजाइम को कुछ देगा जिससे उन दोनों में दोस्ती बनी रहती है. और सबस्ट्रेट क्या देता है एंजाइम को? सपोज करते हैं एनर्जी देता है. ओके,
सो सबस्ट्रेट पहले देता था 10 पॉइंट्स की एनर्जी, लेकिन अब क्योंकि उसके पास इनहिबिटर है, उसके पास एक कॉम्पिटिटर है, तो उसको ऑब्वियसली अपनी बिट बढ़ानी पड़ेगी। सपोज कीजिए आपको एक कंपनी खरीदनी है और आप बिडिंग में हैं, ओके बोली लग रही है उस बिल्डिंग पे, तो आपको ऑब्वियसली बढ़ाना पड़ेगा ना अपना अमाउंट। सो सिमिलरली द सबस्ट्रेट हैज टू नाउ इंक्रीज इट्स स्ट्रेंथ, तो उसका के एम बढ़ जाएगा। ओके सो द के एम ऑफ द सबस्ट्रेट विल राइज, लेकिन जो वीमैक्स है, जो एंजाइम के काम करने की वेलोसिटी है, दैट विल रिमेन सेम। लेकिन अब एंजाइम और सबस्ट्रेट में नॉन कॉम्पिटिटिव में क्या होगा, क्या यहाँ पे एक दोस्ती में दरार आई, नहीं, एफिनिटी कम हुई, नहीं, तो इसलिए जो सबस्ट्रेट का अमाउंट था वो सेम रहेगा, द के एम विल रिमेन सेम। लेकिन एंजाइम को पता चले बिना समवन हैज अटैच्ड टू द एलोस्टेरिक साइट ऑफ द एंजाइम एंड इट इज इनहिबिटिंग द एंजाइम एक्टिविटी, इसलिए जो एंजाइम का काम करने का ताकत है, जो उसकी वीमैक्स है, दैट विल बी रिड्यूस्ड। ओके सो आपको याद रखना है कि जो वीमैक्स है वो रिड्यूस कहाँ पर होगा, इन द नॉन कॉम्पिटिटिव, एंड द के एम विल इंक्रीज इन द कॉम्पिटिटिव। ओके नाउ अब जो कॉम्पिटिटिव इनिबिशन है वो रिवर्सिबल है, ठीक है, वहां पर अगर मैं एंजाइम को हटा दूं इट विल बी इंड्यूस्ड। ओके नाउ लेकिन नॉन कॉम्पिटिटिव के अंदर इनहिबिटर विल बाइंड टू द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, जहां पर वो इनहिबिट आगे चल के इनहिबिट ही करेगा और वो रिवर्स नहीं हो सकता, ठीक है। कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन के एक और पॉइंट में बात करें तो इनहिबिटर्स कैन बाइंड विद द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, क्या वो बाइंड कर सकता है, नहीं। क्या मतलब कहने का कि कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन में एंजाइम के साथ या तो सबस्ट्रेट जुड़ेगा या फिर इनहिबिटर, दोनों साथ में नहीं जुड़ सकते। मतलब आपको अगर ट्रिपलेट देखना है जहां पर एंजाइम भी मिले, सबस्ट्रेट भी मिले और इनहिबिटर भी मिले, तो वो सिर्फ और सिर्फ कहां पॉसिबल है, ओनली इन द नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन। ओके अब हम बात करते हैं कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन के एग्जांपल्स की। ओके दिस इज अ वेरी वेरी हाई कॉन्सेप्ट, जहां पर आपसे सिर्फ और सिर्फ या तो ग्राफ्स पूछेंगे कॉम्पिटिटिव और नॉन कॉम्पिटिटिव के, जो मैंने अभी आपको डिफरेंसेस बताए दैट वाज जस्ट अ बेसिक, ताकि आप डिफरेंसेस समझ सकें। के एम और वी मैक्स का पॉइंट पूछ सकते हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है एक एग्जाम्पल्स और एक ग्राफ्स, जो हम आगे चल के डिस्कस करेंगे वीडियो में। ओके सो नाउ लेट्स गो फर्दर, इन दिस साइड वी विल कवर द इनहिबिटर्स एंड दिस साइड वी विल कवर द एंजाइम्स। ओके सो पहला इनहिबिटर का नाम है आर्सिनेट, जो किसको इनहिबिट करता है, ग्लिसरेल्डिहाइड 3 फॉस्फोडिहाइड्रोजनेज को। सेकंड है ऑक्सामेट, जो किसको इनहिबिट करेगा, लैक्टेट डिहाइड्रोजनेज को। ओके और ये दोनों एंजाइम्स किसके हैं, अगर आपको याद हो तो ग्लाइकोलाइसिस के। तो अगर मुझे ग्लाइकोलाइसिस को इनहिबिट करना है या फिर किसी की ग्लाइकोलाइसिस इनहिबिट हो गई है, तो सिंपल है, आप पता कर सकते हैं कि कौन से इनहिबिटर्स रहे होंगे, या तो आर्सिनेट या फिर ऑक्सामेट। नेक्स्ट इनहिबिटर का नाम है मेलोनेट, जो किसको इनहिबिट करेगा, सक्सिनेट डिहाइड्रोजनेज एंजाइम। नेक्स्ट एक एंजाइम है एकोनिटेज, किसका है, टीसीए साइकिल का, उसको इनहिबिट कौन करता है, फ्लोरोसिट्रेट। ओके ये दोनों हैं टीसीए साइकिल के। नाउ आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इनहिबिटर का नाम है सल्फोनामाइड। ओके और ये किसको इनहिबिट करता है, कौन से एंजाइम को, पाबा एमलॉग्स को, जो ये पाबा पैरामीनो बेंजोइक एसिड के जो एनालॉग्स होते हैं, जो कि फोलिक एसिड में काम आते हैं, उनको इनहिबिट करता है। ओके सो देखिए सल्फोनामाइड को मैं किस तरीके से क्लिनिकली यूज कर सकता हूँ, जो ये पाबा है वो पाबा किस में हेल्प करता है, फोलिक एसिड की सिंथेसिस में हेल्प करता है, और फोलिक एसिड किसको चाहिए, बैक्टीरिया के सेल वॉल को। मतलब अगर एक बैक्टीरिया को जिंदा रहना है तो उसको फोलिक एसिड चाहिए, वो कहाँ से मिलेगा, उसको पाबा से। अगर मैं इस पाबा को रोकना है, सपोज आपकी बॉडी में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है, और डॉक्टर आपको क्या दे सकता है, सल्फोनामाइड दे सकता है, सल्फोनामाइड आपकी बॉडी में पाबा को इनहिबिट कर देगा, और अगर पाबा को इनहिबिट कर दिया तो बैक्टीरिया के जो सेल वॉल है वो टूट के बैक्टीरिया विल डाई। ओके सो हम इसको एंटी बैक्टीरियल की तरह यूज़ कर सकते हैं। ओके सो मैंने आपको बताया था कि इनहिबिटर्स को हम जान के भी यूज़ कर सकते हैं एज अ ट्रीटमेंट, तो वो यही वाला केस है। नेक्स्ट देखते हैं मीथोट्रेक्सेट। ओके मीथोट्रेक्सेट किसको इनहिबिट करता है, डीएचएफ रिडक्टेज, डाइहाइड्रोफोलेट रिडक्टेज एंजाइम को। ओके जो ये डाइहाइड्रोफोलेट रिडक्टेज है, किसमें कन्वर्ट हो जाता है, टेट्राहाइड्रोफोलेट रिडक्टेज में, ठीक है। और ये ज्यादा बनके डाई से टेट्रा और टेट्रा से क्वाड्रा ज्यादा भी बन सकते हैं, और ये कैंसरस बन जाता है। तो इसलिए मैं क्या करूंगा, इस डीएचएफ रिडक्टेज को इनहिबिट कर दूंगा यहीं पे मीथोट्रेक्सेट देके, एंड हेंस इट विल एक्ट एज एंटी कैंसरस। ओके नेक्स्ट है डाइक्यूमरॉल, नेक्स्ट इनहिबिटर का नाम है डाइक्यूमरॉल, जो कि कैसा है, वाइटामिन के एनालॉग्स को ये इनहिबिट करता है, मतलब कि विटामिन के को इनहिबिट करता है, और विटामिन के आपको पता होगा क्या करता है, ब्लड क्लॉटिंग करता है, ठीक है। तो अगर मैं चाहता हूँ कि ब्लड क्लॉटिंग ना हो तो मैं डाइक्यूमरॉल दे दूंगा, डाइक्यूमरॉल विल गो इनटू द बॉडी एंड हेंस इट विल रिजेक्ट, इट विल कम्पीट विद द विटामिन के, एंड हेंस इट विल ब्लॉक द विटामिन के एनालॉग्स, एंड हेंस बॉडी में कोगुलेशन नहीं होगा, ठीक है। तो इसको मैं एंटीकोगुलेंट की तरह यूज कर सकता हूँ। एंटीकोगुलेंट किसमें चाहिए होता है, आपने बेसिकली सुना होगा खून पतला करने की दवाई दी जाती है, तो ये डाइक्यूमरॉल एक उसी टाइप का ड्रग है, जहां पर जो हार्ट पेशेंट्स होते हैं, जो कोलेस्ट्रॉलिक पेशेंट्स होते हैं, उनको हम डाइक्यूमरॉल दे सकते हैं। ओके नेक्स्ट है इथेनॉल, जो किसके लिए यूज़ हो सकता है, मिथेनॉल पॉइजनिंग के लिए। सी क्या होता है कि जो मिथेनॉल है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, फॉर्मेल्डिहाइड में, जो कि पॉइजनस है।
लेकिन मेनली अगर मैं एंजाइम की बात करूँ, अच्छा यहाँ पर बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपसे क्वेश्चन इस तरीके से पूछेंगे दैट यू विल बी आस्क्ड मिथेनॉल पॉइजनिंग के लिए इनहिबिटर कौन सा है, इथेनॉल. लेकिन एक और क्वेश्चन आ सकता है कि अल्कोहल डिहाइड्रोजनेज एंजाइम के लिए इनहिबिटर कौन है, तो भी आंसर है मिथेनॉल. सी कैसे, जो मिथेनॉल है, मिथेनॉल इज कन्वर्टेड इनटू द फॉर्मेल्डिहाइड बाय द एंजाइम अल्कोहल डिहाइड्रोजनेज एंड इथेनॉल इज ऑल्सो कन्वर्टेड टू एसिटेट बाय द एंजाइम अल्कोहल डिहाइड्रोजनेज. तो या तो मिथेनॉल को कन्वर्ट करा लो या इथेनॉल को, लेकिन दोनों में फर्क क्या है. When ethanol is converted, converts into the acetate, but when the methanol is converted, forms the formaldehyde, which is a poison. Okay, so आप क्या चाहेंगे, आपकी बॉडी में पॉइजन बने या फिर एसिटेट बने, तो वी विल वॉन्ट एसिटेट. हेंस वी विल गिव द इथेनॉल टू एल्कोहल डिहाइड्रोजनेज. मतलब यहाँ पे एल्कोहल डिहाइड्रोजनेज एंजाइम है और उसके पास दो सबस्ट्रेट्स हैं, या तो वो मिथेनॉल के पास जाएगा या फिर वो इथेनॉल के पास. एंड किसको चूज करेगा, उसकी एफिनिटी किसके लिए ज्यादा होती है, इथेनॉल के लिए ज्यादा होती है. ओके, सो एल्कोहल डिहाइड्रोजनेज विल चूज द इथेनॉल एंड हेंस द इथेनॉल विल कन्वर्ट इनटू एसीटेट व्हिच इज नॉन पॉइजनस. ओके, नेक्स्ट लास्ट एग्जांपल है इसका, स्टैटिन्स, जो किसको इनहिबिट करते हैं, एचएमजी कोई रिडक्टेज. ओके, और ये एचएमजी को एंजाइम रिडक्टेज किसका एंजाइम है, दिस इज द रेट लिमिटिंग एंजाइम ऑफ द कोलेस्ट्रॉल. अगर सपोज कीजिए किसकी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल ज्यादा बन रहा है, ओके, कोलेस्ट्रिक पेशेंट्स हैं, डायबिटीज भी उनके बॉडी में हो सकती है और शुगर बढ़ सकती है, बहुत सारे केसेस हो सकते हैं. तो अगर कोलेस्ट्रॉल उनकी बॉडी में ज्यादा बन रहा है, तो व्हाट आई कैन डू इज आई कैन स्टॉप द रेट लिमिटिंग एंजाइम ऑफ द कोलेस्ट्रॉल विच इज एचएमजी एंजाइम रिडक्टेज. तो उसके लिए इनहिबिटर कौन सा है, स्टैटिन्स. तो स्टैटिन्स को मैं किसकी तरह यूज कर सकता हूँ, एंटी कोलेस्ट्रॉल एजेंट्स की तरह यूज कर सकता हूँ. ओके, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं नॉन कॉम्पिटेटिव इनहिबिशन की. यहाँ पर कॉम्पिटिशन नहीं होगा, लेकिन इनहिबिशन जरूर होगी, बाइंडिंग होगी एट द एलोस्टेरिक साइट. ओके, नाउ देखिए इसके अंदर अब आप याद कीजिएगा साथ साथ, ग्लिसरेल्डिहाइड 3-फॉस्फोडिहाइड्रोजनेज, इसका कॉम्पिटेटिव इनहिबिटर कौन सा है, सी द फर्स्ट एग्जाम्पल आर्सेनेट. ओके, लेकिन इसका नॉन कॉम्पिटेटिव इनहिबिटर कौन सा है, आयोडोएसिटेट. ओके, नाउ इनोलेज, इनोलेज का इनहिबिटर कौन सा है, सोडियम फ्लोराइड. नेक्स्ट एकोनिटेज, एकोनिटेज का आप याद कीजिए, एकोनिटेज का जो कॉम्पिटेटिव इनहिबिटर है वो कौन सा है, फ्लोरोसिट्रेट. लेकिन नॉन कॉम्पिटेटिव कौन सा है, फ्लोरोएसिटेट. मतलब एकोनिटेज के नॉन कॉम्पिटेटिव या कॉम्पिटेटिव दोनों में फ्लोरो आएगा, लेकिन फ्लोरोसिट्रेट इट्स अ कॉम्पिटेटिव, फ्लोरोसिट्रेट सी सिट्रेट एंड सी कॉम्पिटेटिव, एंड फ्लोरोएसिटेट इट्स फॉर द नॉन कॉम्पिटेटिव. ओके, यू कैन रिमेंबर दैट वे. नाउ आर्सेनेट, आर्सेनेट इनहिबिटर है, आर्सेनेट इनहिबिट कर रहा था किसको, एक TCA के इनहिबिटर को, सी आर्सेनेट ग्लिसरेल्डिहाइड 3-फॉस्फोडिहाइड्रोजनेज को. इसका मतलब आर्सेनेट कॉम्पिटेटिव इनहिबिशन में किसको इनहिबिट कर रहा था, ग्लाइकोलाइसिस के एंजाइम को, लेकिन नॉन कॉम्पिटेटिव में किसको इनहिबिट कर रहा है, TCA के अल्फा कीटोग्लुटरेट डिहाइड्रोजनेज को. ओके, और वहां पर ग्लिसरेल्डिहाइड 3-फॉस्फोडिहाइड्रोजनेज को, और यहां पर ग्लिसरेल्डिहाइड 3-फॉस्फोडिहाइड्रोजनेज को कौन कर रहा है, दिस आयोडोएसिटेट. ओके, नाउ आप शुरू के चार एग्जांपल्स दोनों को आराम से लिंक करके पढ़ सकते हैं, तो कन्फ्यूजन नहीं रहेगी और आसानी होगी याद करने में. ओके, आगे बढ़ते हैं, साइनाइड, साइनाइड इज इनहिबिट्स द ETC एंजाइम्स. ओके, नेक्स्ट सल्फाइल ग्रुप्स. ओके, द सल्फाइल ग्रुप्स कैन बी इनहिबिटेड बाय द डाइमर कैपरॉल एंड हैवी मेटल्स. ओके, नेक्स्ट डाइसल्फ्यूराम, द डाइसल्फ्यूराम इज अ इनहिबिटर, इट्स अ नॉन कॉम्पिटेटिव इनहिबिटर फॉर द एंजाइम एल्डिहाइड डिहाइड्रोजनेज. ओके, नेक्स्ट सीरीन प्रोटीएसेस. Guys, serine proteases, I will make a special video on the serine proteases because this is the most important category of enzymes which you will see in many working. Most of the enzymes, serine proteases hote hain. So, serine proteases ke inhibitor kaun se hain? Diisopropyl fluorophosphate. Okay. So, these were the examples jo aapko yaad hone chahiye kisi bhi exam ke liye, kyunki clinical equations ke andar, theory based questions mein aur direct one liners mein bhi ye questions puche jaate hain for competitive and non-competitive inhibition. Now in the last part of this video, let's discuss about the 2-3 graphs which we should remember. Okay, see, this is the Km value, okay, which you are seeing, the K1, K2 and K3. We will look at this, and these are the Vmax. Okay, now Vmax, Km is what? The K, Michaelis constant, is the value of the substrate, is the amount of the substrate at which the enzyme velocity is at half. Okay, the maximum velocity, jahan par half ho jaye, the Vmax by 2. At that concentration of the substrate is called the Km. Okay, see, this the blue one you are seeing is the non-competitive, and the green, leave the black one, this is not for you. Okay, the black one, or you can say the black one is a normal graph. Okay, this is a simple graph when the enzyme was not being inhibited by any of these enzymes. But when you are seeing the competitive inhibition in the green case, see what happens. In the competitive inhibition, what happens is Vmax is same, Vmax by 2 is same, but
in the competitive inhibition the K1 is becoming now K2. Okay, इसका मतलब K1 से बढ़कर वो K2 हो गया. इसका मतलब competitive inhibition के अंदर the K max, the Michaelis constant has been increased, but the Vmax remain the same. Now see the non-competitive inhibition. In the non-competitive inhibition, the K is remaining same, but the Vmax has been reduced. Okay, the Vmax value has been reduced in the non-competitive inhibition, and the Km value is increased in the competitive inhibition. Okay, so this was the first graph. In this, you can see the K1 is equal to K3. The K1 is for the normal and K3 is for the non-competitive. The K will be equal, but the K1 and K2, the K2 is more because it is of the competitive. Now, Vmax in the case of 1 and 2 will be the same. In the Vmax, 1 is normal and 2 is competitive, the Vmax will remain same. But in the non-competitive, in the 1 and 3, the 1 will be more and 3 will be less, because in non-competitive, the Vmax will be reduced. Okay. Now see, अगर मैं इसी ग्राफ के अंदर अब नॉन कॉम्पिटिटिव के जोड़ना चाहूँ तो नॉन कॉम्पिटिटिव किस तरह से होगा, कुछ ऐसे. सो दिस विल बी द नॉन कॉम्पिटिटिव. ओके, सो नॉन कॉम्पिटिटिव इनिबिशन के अंदर क्या हुआ है, द वी मैक्स इज रिड्यूस्ड, लेकिन जो के एम की वैल्यू है दैट इज द सेम. ओके, सो आपको ये वाले ग्राफ्स पता होने चाहिए किस तरीके से बनते हैं, किस तरीके से हो रहे हैं, क्योंकि आपको 1, 2, 3 देके ये वाले ग्राफ्स भी पूछे जा सकते हैं. ओके, सो आप इनको रिमेंबर कैसे भी कर सकते हैं. दिस वॉज द 1, दिस वॉज द 2 एंड दिस इज 3 इन आर केस, इन द अबव केस विच वी डिस्कस्ड. ओके, सो दिस इज अ लीनियर ग्राफ ऑफ द हाइपर पैराबोलिक. आपको ये जरूर नहीं है याद करने का कि कैसे बनाए ग्राफ, जस्ट यू शुड रिमेंबर द ग्राफ एंड द कॉन्सेप्ट कि किसमें के एम ज़्यादा हुआ, किसमें वी मैक्स कम हुआ, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली द एग्जाम्पल्स ऑफ द कॉम्पिटिटिव एंड नॉन कॉम्पिटिटिव, द बेसिक डिफरेंसेस, कैसे कॉम्पिटिटिव हुआ, कैसे नॉन कॉम्पिटिटिव, वॉट इज द लॉक एंड की हाइपोथेसिस जहाँ पर एंजाइम एंड सबस्ट्रेट बाइंड होते हैं, कौन सा कॉम्प्लेक्स के साथ जुड़ता है, कौन सा कॉम्प्लेक्स के साथ नहीं. अगर आपको ट्रिपलेट देखना है, इफ़ यू वॉन्ट एलोस्टेरिक साइट, एक्टिव साइट एंड द एंजाइम इटसेल्फ, you just have to look at the non-competitive inhibition. So this is just about the inhibitions, types of inhibition, competitive and non-competitive, and I hope you have understood well, and just revise these concepts, learn the enzymes, and then do some theoretical and clinical questions to have a good grasp on the topic. Thanks for watching this. See